अस्सलाम वालेकुम। मैं फ़रहान वज़ीर ईदी के मैयत सेंटर सोराब बोर्ड के ऊपर खड़े हुए। ये काशिफ हैं जिनके वालिद साहब को साइड एरिया में करंट लगा था, जो तीन बताते हैं कि 11,000 वोल्ट की हाई टेंशन वायर पानी के अंदर थी और उसकी वजह से ये अमवात हुई हैं। बहुत ही अफसोसनाक और शर्मनाक बात यह है कि हमारे हुक्मरान आज भी सोए हुए हैं, जबकि पिछली बारिशों में 60 से ज़ायद लोगों की इंतकाल हुआ। कल भी एक बच्चे को टी के ऊपर करंट लगा और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चा बच गया, मगर उनको अस्पताल लियाकत नेशनल के अंदर 3 लाख रुपए देने पड़े, जो अपने घर के अंदर घर का किराया 10,000 रुपये देते हैं। काशिफ के दोस्त भी हमारे साथ हैं। काशिफ अभी इस सिचुएशन में नहीं है कि हमें बताएं, तो ये हमें बताएंगे कि इनकी पुलिस से क्या बात हुई थी। जी, पुलिस वाले ने हमें बताया कि दोनों बाइक पे आ रहे थे और जो है जैसे ये पानी के पास है वहाँ 11,000 वोल्ट का हाई एक्सटेंशन वायर पड़ा हुआ था, जिसकी वजह से इनको करंट लगा। कोई सेफ्टी नहीं थी, काफ़ी देर तक ये वहाँ ऐसे ही रहे। उसके बाद काफ़ी जद्दोजहद लोगों ने इनको निकाला, ये ऑन द स्पॉट एक्सपायर हो गए। कब तक हम इस तरह से तड़पते रहेंगे? कब तक कराची वाले इसी तरह से अपने बच्चों की, बुजुर्गों की लाशें उठाते रहेंगे और ये कातिल इलेक्ट्रिक अयाशी करता रहेगा? मोनिसल भी यहाँ से भागने की तैयारी कर रहा है। आईओज सारे केसेस के अंदर जो है वो इनको फेवर देने के लिए अपनी तैयारियां कर रहे हैं। सारे अफसरान मिले हुए बैठे हुए हैं। पूरा के पूरा इन्होंने निज़ाम हमारा हाईजैक कर लिया अपने चंद रुपयों से और हमारे ज़िंदगियों को बेचा जा रहा है। बच्चों के मुस्तकबिल को बर्बाद किया जा रहा है और शहर को ये वीरान किया जा रहा है। रोशनियों के शहर को बर्बाद कर दिया। बराए मेहरबानी इसको शेयर करें और गुलजार साहब हमें इंसाफ दें बानिस्बत इसके कि कौम अपने इंसाफ खुद लेने के लिए निकल जाए, क्योंकि ये सब कहने लग गए हैं कि यहाँ पर इंसाफ बिकता है, मिलता नहीं है।